इसके लिए हमें चाहिए 1 कटोरी चीनी, आधी कटोरी पानी, 1 बड़ी चम्मच शहद, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच लौंग, 1 चम्मच दालचीनी, 1 टुकड़ा मुलेठी, नींबू का रस और 4 अदरक के टुकड़े। एक ट्रे पर हम एल्युमिनियम फॉयल को फैला देंगे। मुलेठी, दालचीनी, काली मिर्च और लौंग, इसे हम ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे। आप चाहे तो इसे सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं। अदरक को हम इस तरह से कूचकर और उसका ये रस निकाल लेंगे। ये देखिए पाउडर भी तैयार हो गया। एक भगोने में हम 1 कटोरी चीनी डालेंगे, आधी कटोरी पानी, अदरक का रस, नींबू का रस, एक बड़ा चम्मच शहद, इसे मिक्स कर लें। अब इसमें काली मिर्च, मुलेठी, दालचीनी, लौंग का पाउडर भी डाल देंगे। इसे हम इस तरह से छान लेंगे। इसका जो बचा हुआ मटेरियल आप उसको चाय बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब गैस पर हम इसे तेज आंच पर पकाएंगे। जब चीनी घुल जाए और ये उबलने लगे तब हम आंच को कम कर देंगे। जब तक चीनी घुल न जाए तब तक हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये देखिए ये उबलने लगा है। अब हम आंच को धीमी कर कर या मध्यम आंच पर इसे 15 मिनट या 20 मिनट तक पका लेंगे। इसे हमें हाफ करना है, मतलब ये एकदम गाढ़ा हो जाना चाहिए। ये लगभग तैयार हो चुका है। एक चम्मच से हम इसे थोड़ा सा एक कटोरी में पानी लेंगे और उसमें डालकर इसे चेक करेंगे कि ये तैयार हो गया है या नहीं। हम इसे थोड़ा सा पानी में डालकर देखेंगे। अगर ये पानी में डालने के बाद हार्ड हो जाए तो इसका मतलब ये बनाने के लिए रेडी हो चुका है। अब हम कप ड्रॉप बना सकते हैं। ये देखिए, अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करके और ट्रे पर एल्युमिनियम फॉयल फैलाकर इस पर हम छोटी छोटी गोलियां यूं डाल देंगे। छोटी गोलियां हम इसलिए बनाते हैं ताकि बच्चे इसे आसानी से खा सके। बच्चे दवाई तो खाते नहीं, पर ये गोली बड़े प्यार से खाएंगे, मीठी मीठी गोली। ये कफ और खांसी में सिर्फ बच्चों को नहीं, बड़ों के लिए भी बहुत फायदेमंद है। आप इसे जरूर ट्राई करें। अब इस देखिए, इसके ऊपर मैंने पाउडर शुगर डाल दिया ताकि ये आपस में चिपके ना। ये बहुत ही जल्दी सूख जाता है। इसे सूखने में
केवल 15 मिनट लगते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल अलग होने लगा है एल्युमिनियम फॉयल से। अब आप इसे किसी डब्बे में स्टोर कर सकते हैं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू।